आपने हमेशा सुना होगा कि उंगलियां चटकाने से आर्थराइटिस होता है ना? सब लोग यही कहते हैं। दादी माँ भी यही कहती थीं। पर क्या ये सच है? मुझे शक हुआ। क्या ये सच में आर्थराइटिस का कारण बनता है? चलो पता लगाते हैं। मैंने रिसर्च की, डॉक्टर्स से बात की और साइंटिफिक स्टडीज को पढ़ा। और गेस व्हाट? उंगलियां चटकाने और आर्थराइटिस के बीच कोई संबंध नहीं है। मिथ बस्टेड। ये सच नहीं है। ये सिर्फ एक मिथ है। अमेजिंग है ना? तो अब बेझिझक उंगलियां चटकाओ। ये आर्थराइटिस नहीं करेगा। माइंड ब्लोन।